हाय एवरीवन, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। थोड़े दिनों पहले मैं गई थी मम्मा और भाई के साथ मार्केट, क्योंकि मम्मा को स्वेटर्स खरीदनी थी। पहले तो हम तोलिया सर बैरू जी की गली गए, बट मम्मी को वहाँ पर कुछ भी पसंद नहीं आया। फिर हम चले गए रतन बिहारी पार्क के पास, एक वुलन का पूरा मार्केट लगता है वहाँ पर। तो मम्मा ने वहाँ से 2 स्वेटर्स खरीदी। फिर हमने सॉक्स लिए अपने भांजे के लिए, और उसके बाद हमने जूस पिया और हम घर आ गए। नेक्स्ट डे मैं और मेरी मम्मी निकल गए घूमने के लिए। अगर आपको भी देखना है मैं कहाँ घूमने गई, तो इसके लिए मैंने एक फुल व्लॉग डाला है, तो वो ज़रूर देखना। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।